السلام علیکم، آپ لوگ کیسے ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، مزے میں ہوں، خوش ہوں. اور آج کے بلاگ کا اسٹارٹ میں کر رہی ہوں اس پیارے سے موسم سے. دیکھیے کتنے پیارا موسم ہوا ہوا ہے کراچی کا. یہ بات ہے 26 مارچ کی. اس دن کراچی میں ہلکی پھلکی بارش بھی ہوئی تھی، لائک جس ایریا میں رہتی ہوں وہاں پہ ہلکی پھلکی سی بارش ہوئی تھی. کچھ جگہوں پہ جو ہے تھوڑی سی تیز بھی ہوئی تھی، کچھ جگہوں پہ اس سے بھی زیادہ تیز ہوئی تھی، لیکن ہلکی پھلکی بوندا باندی ادھر ہوئی تھی میرے گھر کی طرف. اور یہ بہت ہی پیارا سا موسم ہے، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اور بس آج کل اتنا زیادہ ٹریفک نہیں ہوتا، جبکہ میں بالکل شہر کے بیچوں بیچ رہتی ہوں، لیکن آپ یقین کریں کہ جو موسم ہے وہ انتہائی کا اچھا ہوا ہوا ہے. لیکن کرونا وائرس کی وجہ سے جو ٹریفک ہے وہ بالکل، یہ تو نہیں کہوں گی کہ نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن بہت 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 کم ہے. لائک جتنا ریگولر ٹریفک ہوتا ہے اس کے آدھے سے بھی آدھا ٹریفک ہے، لائک نہ ہونے کے برابر بھی نہیں ہے. تو بس اس طرح سے جو ہے وہ لائف چل رہی ہے ہم لوگوں کی. اور بس یہاں پہ میں دعا کروں گی کہ اللہ پاک ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے، اور کرونا وائرس سے جو ہے وہ جلدی سے جلدی ہم سب کو چھٹکارا مل جائے. تو جی، پہلے میں نے سوچا کہ میں آپ لوگوں کو بادل دکھاؤں، اور اب میں سوچ رہی تھی کہ کیوں نہ میں آپ کو نیچے کا تھوڑا سا ٹریفک دکھاؤں کہ ٹریفک کس طرح سے چل رہا ہے کراچی میں. اور یہ دیکھیے بالکل نہ ہونے کا سا سماں ہے ٹریفک کا، روٹین سے پھر بھی تھوڑا سا زیادہ ٹریفک ہے. اور یہاں پہ میں نے کافی دنوں بعد جو ہے وہ ریکارڈنگ کی ہے، لائک شوٹ کیا ہے، کوئی کلپ بنائی ہے، بلاگ بنایا ہے، کیونکہ چھٹیاں ہیں، سب گھر پر ہیں، میرے ہسبینڈ بھی گھر پہ ہوتے ہیں، تو اتنا ٹائم نہیں مل پاتا ہے مجھے چیزوں کو سیٹل ڈاؤن کرنے کا. اور آپ یقین کریے کہ اتنی زیادہ مصروفیت ہوتی ہے کہ بس بالکل نہیں ہو پاتا. اور میں آپ کو تھوڑا سا وزٹ کرواتی ہوں نیچے کا. یہ دیکھیے کچھ اس طرح نیچے کا منظر ہے، اکا دکا لوگ ہیں یہاں پر. اور آج اور یہاں پہ بہت ہی مزے کی ریسیپی ہے میں بنانے لگی ہوں، نان کھٹائی بنانے کے لیے. میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے کیا کیا چیزیں یوز کی ہیں. میں نے 1 کپ لی ہے چینی، اور اس کو یہ دیکھیے اس طرح سے پاؤڈر فارم میں نے پیس لیا ہے. پیسنے کے بعد میں کیا کروں گی، میں نے ساتھ میں بیٹر لیا ہوا ہے. اور یہاں پہ میں نے جو 1 کپ میں نے ناپ کیا تھا اسی کپ سے جو ہے وہ میں نے دیسی ہی ناپ لیا ہے. اور 1 کپ میں نے چینی لی ہے پیسی ہوئی، اسی میں میں 1 کپ دیسی گھی شامل کر رہی ہوں. اب میں اس کو بہت اچھے سے بیٹ کر لوں گی، بہت اچھے سے. اور جی یہاں پہ یہ بیٹ میں کر رہی ہوں، میں نے اتنا بیٹ کیا ہے کہ تھوڑا سا فلافی ہو جائے، اور جو اس کی لک ہے وہ تھوڑی سی پھلی پھلی سی لگے اور وائٹ وائٹ سی لگے. تو میں یہاں پہ یہ بیٹ کر رہی ہوں. اسی میشرنگ کپ سے جو ہوں وہ 2 کپ نیچے کیے ہوئے میدہ ڈال دوں گی، 2 کپ. تو 1 کپ میں اس کے اندر ڈال چکی ہوں، اور جو سیکنڈ ہاف ہے وہ میں اس کے اندر اب ڈال رہی ہوں. آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کپ پورا بھرا ہوا نہیں ہے، تھوڑا سا خالی ہے. تو میں بعد میں بھی تھوڑا سا بالکل میدہ لے کے جو ہوں تاکہ بالکل ایکول ہو جائے، تو میں میدہ ڈال دوں گی. یہ دیکھیے یہ مشکل سے 1 ٹی اسپون ہوگا. اور اس کے بعد میں کیا کروں گی، میں نے 8 چمچ اب اس کے اندر بیسن ایڈ کیا ہے. یہ کپ میں نے لیا تھا تو تقریباً 1.25 کپ بنا ہے. اور تو میں نے 8، آپ کپ سے میجر نہ کریے گا، آپ اسپون سے میجر کریے گا. اور 8 ٹیبل اسپون آپ لوگوں نے اس کے اندر بیسن ڈالنا ہے، اور 1/4 ٹی اسپون آپ نے ڈالنا ہے
बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा। मैंने मेरे पास बेकिंग सोडा था तो मैंने सोडा डाला है। इसके अलावा मैंने इसके अंदर जो है वो जो हरी इलायची होती है छोटी वाली, उसका मैंने जो ब्लैक ब्लैक से दाने होते हैं मैंने वो डाला है। और अब मैं इस पूरे मिक्सचर को बहुत अच्छे से गूंद लूँगी। याद रखिएगा आपने इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना, बिल्कुल भी नहीं डालना। मदद से, टेबल स्पून की मदद से, जिस चम्मच से हम चावल खाते हैं तो उस मदद से जो हूँ मैं ये आटा लूँगी जो कि मैंने गूंदा था। और अब मैं क्या करूँगी, मैं सिंपली इसकी छोटी छोटी सी टिक्कियाँ बना लूँगी जैसे कि हम शामी कबाब वगैरह की बनाते हैं। लेकिन मैं क्या करूँगी, मैं इसको थोड़ा सा इसके ऊपर मारूँगी तो जो इसके अंदर ब्रिक्स हैं, होल्स हैं जो कि टूटे हुए हैं, टूटा हुआ क्रैक सा लग रहा है, वो बिल्कुल सेटल डाउन हो जाएगा, जिसकी वजह से ये बहुत ही एक स्मूथ सी टिक्की बन जाएगी, बहुत ही प्यारी सी नान कढ़ाई की शेप बन जाएगी। ये इस तरह की देखिए शेप बन गई है और ये देखिए। तो मैं क्या करूँगी, मैं सिंपली मैंने इसके ऊपर हल्का सा बिल्कुल ऑयल या देसी घी कुछ भी है वो लगा दिया, बिल्कुल हल्का सा, लाइक मैंने 1/4 teaspoon लिया था और वो लगा दिया था। और अब मैं क्या करूँगी, मैंने बाकी सारी भी ऐसे ही बना ली हैं और मैंने जो मेरी कढ़ाई थी वो मैंने गरम कर ली है और बस मैं उसके ऊपर जो हूँ ये एग योक लगा दूँगी, जो अंडे की सर्दी होती है वो लगाऊँगी ताकि ये बहुत ही खूबसूरत सा कलर निखर कर आए। तो इस तरह से ऊपर मैं लगा रही हूँ ये, और ये लगाने के बाद मैं रख दूँगी कढ़ाई में जिसको मैंने प्री हीट किया हुआ है तकरीबन 15 से 20 मिनट पहले से। तो अच्छी खासी वो अंदर से हीटअप हो गई है और ये देखिए बस मैं इसको जो है अब कढ़ाई के अंदर रख दूँगी ऐसे। और ये देखिए ये मैंने ऊपर जो है वो एक स्टैंड रखा हुआ है, स्टैंड के ऊपर मैं सिंपली ये नान कढ़ाई रख दूँगी और इसको बेक होने के लिए रख दूँगी आराम से ये 20 मिनट लेगा क्योंकि मैं बिल्कुल हल्के चूल्हे पे करती हूँ। तो 20 मिनट बाद मैं दोबारा चेक करूँगी कि ये होता है या नहीं होता। और यहाँ पे मैं बना रही थी आलू के पराठे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आलू के पराठे बनाए हुए भी थोड़ी सी क्लिप जो हूँ वो मैं बनाऊँ। तो बस मैं यहाँ पर आलू के पराठों की क्लिप बना रही हूँ। एक्चुअल में ये रात का टाइम था लेकिन जब से कोरोना वायरस की वजह से जो है वो छुट्टियों की सेटिंग हुई है कि छुट्टियां हैं बच्चों को भी और मियाओं को भी और घर के मर्दों को, तो थोड़ी सी रूटीन आउट हो गई है। तो ये रात का टाइम है और तकरीबन 9 बजे का, और हमें रात में सोचते सोचते तकरीबन 2-3 बज जाते हैं या कभी कभी हम लोग फजर पढ़ के भी सोते हैं। तो दैट्स व्हाई मैं पराठे बना रही हूँ। बस पराठे खाने का दिल कर रहा था क्योंकि यूजुअली हम सुबह के टाइम पराठे नहीं खाते, तो कभी कभी खाना होता है पराठों का नाश्ता, तो दैट्स व्हाई। यहाँ पे मैंने आलू का भुर्ता रख दिया। और हाँ, अगर आपको तो आलू के पराठों की रेसिपी चाहिए तो आप मुझे बता सकते हैं कमेंट में, और प्लीज़ मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, मुझे अपनी दुआ।
आज जब मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, वॉइस रिकॉर्डिंग कर रही हूँ, तो मैं बेसिकली अपना नाश्ता साथ रखे रिकॉर्ड कर रही हूँ। और यहाँ पे ये मैंने आपको नान की तई दिखाई है जो अभी तक हुई नहीं है, क्योंकि मैंने इसका जो चूल्हा है वो बहुत स्लो रखा हुआ है ताकि इन चीज़ें जले भी नहीं और क्रिस्पी सी बने। तो बस ऐसे किया हुआ है और वहाँ एक तरफ पराठा मेरा हो रहा है, पक रहा है, और आप इसकी लेयर्स नज़र आ रही होंगी। ये देखिए इस तरफ से लेयर्स नज़र आ रही हैं क्योंकि कितनी क्रिस्पी सी लेयर्स हैं। और बस यहाँ से मैंने प्लेट ली है और अब मैं इस पराठे को होने के बाद उतार लूँगी। और बस अब मैं यहाँ पे क्या कर रही हूँ, मैंने बेला जो है वो बेला था और मैं अब इसके अंदर रख कर जो हूँ उसको फोल्ड कर लूँगी अच्छे से और इस रोटी को भी लूँगी। पर्सनली मुझे इस तरह से जो है वो आलू के पराठे नहीं बनाया जाता कि एक ही बेड़े के अंदर जो है वो भुट्टे को भर दो और फिर उसको बेल लो, उससे यूजली फट जाते हैं। लेकिन अगर आप लोग को पता हो किचन विद आमना का, अगर आप आमना को देखते हैं, तो उन्होंने एक चीज़ पराठा बनाया था जिसकी उन्होंने इसी तरह से लेयरिंग की थी, मतलब जो चीज़ थी वो इस पराठे में ऐसी भरी थी। तो मुझे उससे एक छोटी सी ट्रिक मिली कि आपने एक्चुअली जो है वो भरना किस तरह से, कि पहले आप उसको थोड़ा सा बेल लो गोल गोल की शेप में ताकि वो हर तरफ से जो है वो लेवल हो जाए, उसके बाद आप उसके अंदर जो है वो चीज़ या कोई भी जो मिक्सचर है आपका भुरते आप वो भर दो। तो मैंने उनसे सीखा था और वो वाकई बहुत अच्छी शेफ़ हैं, मैं उनको बिल्कुल बुरा नहीं कहूँगी, क्योंकि हर इंसान अपनी मेहनत से कमा रहा होता है, कहीं कहीं भी अल्लाह भी उनको साथ कहीं कहीं भी अल्लाह भी उनका साथ दे रहा होता है, और क्यों ना दें, अल्लाह पाक उनको मज़ीद तरक्की दें, आमीन सुम आमीन। और उसके साथ साथ हम छोटे मोटे यूट्यूबर्स को भी तरक्की दें। यहाँ पे मेरे जो हैं वो दो पराठे तो बन चुके थे और ये पराठा मैंने इस तरह से बनाया था। देखिए ये लेयर आप इसकी देख सकते हैं कि लेयर इसकी कैसी है, कितनी मज़े की लग रही है। तो बस यहाँ पे मेरा ये पराठा हो गया और एक ये छोटू सा पराठा हो गया है, कि मुझे सिर्फ एक खाना था, मेरे हस्बैंड ने वन एंड हाफ खाना था, तो मैंने सोचा कि मैं उनके लिए कुछ इस तरह से करके बनाऊँ। जैसे बेलन जो है वो इसके ऊपर रख दिया था, दैट्स वाई ये बहुत नरम थे, तो बिल्कुल ही मैंने कढ़ाई से उतारे थे। तो इस तरह से यहाँ पे हम खाना खा चुके हैं और ये रही नान की तई जो कि मैंने बनाई है, हर शेप में बनाई है, ये वही टूटी हुई है जो कि बेलन से टूट गई थी मुझसे गलती से। और बस अब मैं इसको इस जो प्याला है इसके अंदर कन्वर्ट कर दूँगी। और बस तो जी बस ये नान की तई की बात हो गई है और नान की तई को मैं जो हूँ एक पॉट के अंदर एयरटाइट जार के अंदर बंद करके रख लूँगी और फिर हम इसको एक दो तीन दिन तक जितने दिन ये चलेगी हम इंजॉय करेंगे। और अभी यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, ये अनदर डे है, सुबह का टाइम है, यहाँ पे मैं बना रही हूँ जी बारी बारी रोटियाँ, लाइक नॉट पराठे, मैं पराठे नहीं बना रही, लाइक मैं रोटी की तरह बेल के तवे पर डाल रही हूँ और तवे में मैं हल्का सा ऑयल डाल रही हूँ ताकि ये सॉफ्ट सॉफ्ट सी बने। और ये तकरीबन जो है वो 12 बजे का टाइम है नेक्स्ट डे का, तो 27 मार्च का। तो बस यहाँ पे मैं ये जल्दी जल्दी से बना दूँगी और फिर मेरे हस्बैंड और मैं इंजॉय करेंगे। और यहाँ पे मुझे आपसे बात करनी है कि प्लीज़ जब आप लोग मेरा चैनल देखते हैं, मेरी कोई वीडियो देख रहे होते हैं, तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें, क्योंकि बहुत मेहनत से वीडियोस बनाई जाती हैं, पहले उनको शूट किया जाता है, फिर वॉइस ओवर किया जाता है, थोड़ी थोड़ी सी कहीं पे भी क्लिप में कोई मसला हो तो उसको फिर से री एडिट किया जाता है। तो क्योंकि आपको पता है इस पॉइंट पर कि जो भी होता है वो पैसे के लिए काम नहीं कर रहा होता, वो सिर्फ अपना नाम बनाने के लिए काम कर रहा होता है। तो
प्लीज़ आप लोग सपोर्ट किया करें। और यहाँ पे मैं आपको थोड़े से बाहर का व्यू दिखाती हूँ, देखिए कुछ इस तरह का ये व्यू है। और आज मैंने अपनी फ्रिज की भी जो है वो सफाई की थी, यहाँ पे ये दूध पड़ा हुआ है और ऊपर हरीदा जार था, ये अंडे हैं कुछ, क्योंकि यहाँ पे मेरे सिर्फ 7 अंडों की जगह होती है, नॉट 12। तो और यहाँ पे कुछ जार्स हैं जिनमें मेरे लहसुन अदरक का पेस्ट है, दूध है, एप्पल साइडर विनेगर है, स्टॉक्स हैं, चिकन स्टॉक्स हैं, और यहाँ पे मेरा थोड़ा सा चाइनीज़ का सामान है। और इन दोनों पॉट्स में जो है मेरे वेजिटेबल्स पड़े हुए हैं जो कि मैं यूज़ करती हूँ। और बस मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।